अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों, कैसे हो। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ इन्फिनिक्स का न्यू मॉडल इन्फिनिक्स स्मार्ट 4। इसकी जो रैम है जनाब, उसकी 1 GB रैम है, 16 GB इसकी इंटल मेमोरी है। ठीक है, 1 GB रैम, 16 GB इंटल मेमोरी है, 4G सपोर्टेड है। उसके बाद इसका जो है डिस्प्ले 6.6 इंच HD डिस्प्ले है। ठीक है, एंड्रॉयड 9 है, 4000 mAh इसकी बैटरी टाइमिंग है, 8 मेगापिक्सल इसका विद ड्यूअल फ्लैश लाइट बैक कैमरा है, फ्रंट कैमरा 5 विद फ्लैश लाइट है। ठीक है जी, 6.6 इंच डिस्प्ले, फिंगरप्रिंट फेस लॉक, 4G सपोर्ट है। इसे मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ ये कैसा मॉडल है। जी, ये वाला हमारा मॉडल है इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 लाइट, 1 GB रैम, 16 GB इंटरनल मेमोरी वाला है। इसे हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारे तब तक मोबाइल स्टार्ट होता है, ऊपर से हम रैपर उतार देते हैं। इसकी मैं आपको एक्सेसरीज चेक करवा दूँ। ये इन्फिनिक्स वालों का आई मेमोरी वाली होते हैं। ये इन्फिनिक्स वाले USB केबल, ये अडाप्टर, ये हैंड फ्री, ये कॉपी, ये इन्फिनिक्स की कॉपी, ये इन्फिनिक्स वालों का जनाब कवर हार्ड में, ये इसका स्क्रीन प्रोटेक्टर। ठीक है जी, ये स्क्रीन प्रोटेक्टर है। इसे हम स्टार्ट करते हैं। मोबाइल हमारा स्टार्ट हो रहा है, स्किप करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। जी, मोबाइल हमारा स्टार्ट हो रहा है। जी, मोबाइल हमारा ऑन हो रहा है, तब तक मैं आपको चीज़ें दिखा दूँ। ठीक है, इसकी 4000 mAh की बैटरी में नॉर मूवेबल, ये कैमरा, ये फ्लैश लाइट, ये फिंगरप्रिंट। मोबाइल हमारा रेडी हो चुका है, देख सकते हैं आप। तब तक उसको मैं दिखा दूँ जनाब, इसका जो है बैक साइड पे वॉल्यूम है, बैक साइड पे इसकी तरफ है चार्जिंग पोर्ट ये वाली, उसके बाद ये हैंड फ्री पोर्ट, ये माइक पोर्ट। ठीक है, मॉडल हमारा आन चुका है। इसकी बैक साइड लगाते हैं। जी, मोबाइल हमारा ऑन हो चुका है। जस्ट इसकी जाके मैं सबसे पहले सेटिंग में जाकर वो चीज़ें चेक करवा दूँ, ये कैसा सिस्टम। जी, 1 GB रैम, 16 GB इंटरनल मेमोरी, फ्रंट 5 मेगापिक्सल, 8 बैक, 2 GB इसका प्रोसेसर, 4000 mAh बैटरी टाइमिंग, रेजोल्यूशन 720x16, एंड्रॉयड P, लैंग्वेज इसमें ढेर सारी होगी। इन्फिनिक्स मॉडल X653 शो कर रहा है ये मॉडल इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 लाइट। ठीक है जनाब, अब आपको मैं इसका कैमरा रेजोल्यूशन चेक करवा दूँ, कैमरा इसका कितना बड़ा है, कैसा इसका रिजल्ट है। ये आप उस आम तरह का हम इसकी वीडियो पिक खींच रहे हैं, देखते हैं इसकी पिक, ये पिक हमने इसकी खींच ली है। और एक और इसकी मैं बात बता दूं, इसकी जो है ना स्मार्ट 4 जो मोबाइल है, इसके फ्रंट के ऊपर भी फ्लैश लाइट है, वो आपको मैं चेक करवा दूं। ये वाली लाइट है, देख सकते हैं इसकी ये फ्लैश लाइट ऑन हो रही है। इसे बैक कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। सर जी क्या हाल है? बस सब क्या हाल है? चल जाएगा ना? जी, कैसा लगा आपको हमारा न्यू मॉडल इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 लाइट। अगर आपको हमारा ये मॉडल पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके साथ अल्लाह हाफिज़।